नमस्कार दोस्तों, आज हमारा ऑल इन वन खोजी चैनल आपके लिए लाया है। आप अपनी जानलेवा खांसी से छुटकारा पाएं। दोस्तों, खांसी का सबसे सफल इलाज बताने से पहले मैं आप लोगों से एक निवेदन करता हूं कि आपने अगर अब तक हमारा यह चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इस वीडियो के नीचे लाल कलर से सब्सक्राइब लिखा हुआ है, आप उसको क्लिक करें। आपके क्लिक करते ही हमारा यह चैनल सब्सक्राइब हो जाएगा। उसके बाद हमारे द्वारा आपके लिए जो भी जानकारी डाली जाएगी वो आप तक तुरंत पहुंचेगी। और आप इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें जिससे कि अन्य लोग भी इस इलाज का फायदा ले सकें, एवं आप हमारे इस वीडियो को लाइक भी अवश्य ही करें। तो दोस्तों, अब मैं आप लोगों को यह खांसी कैसे जानलेवा है और इससे कैसे छुटकारा मिले उसके लिए अब तक का सफल घरेलू टॉनिक बनाने की विधि बताऊंगा। आप लोग एक एक बात बहुत ही ध्यान से सुने। खांसी कई प्रकार की होती है, जैसे काली खांसी, सूखी खांसी, कफ वाली खांसी। इस खांसी से गले के रोग से होती है, जैसे छाती में कफ का जमा होना, फेफड़ों, सांस की नली और गले में इन्फेक्शन के कारण होती है। किसी भी प्रकार के नशे से खांसी का होना ज्यादा खतरनाक होता है। रुक रुक कर जो खांसी आती है वो ज्यादा खतरनाक होती है। इससे टीबी रोग, कैंसर रोग, दमा रोग और भी कई रोग आपके शरीर में प्रवेश कर लेते हैं। वो आपको काफी समय बाद पता चलता है जब यह रोग एक विकराल रूप धारण कर लेते हैं। इसके लिए किसी भी प्रकार की लापरवाही करना आपके लिए बहुत ही घातक हो सकता है। आप लोग सुने, मैं आपको खांसी के सबसे सफल टॉनिक बनाने की विधि बता रहा हूं और आपको क्या क्या सामान लेना है आप पूरे ध्यान से सुने और हर सामान को लाकर रखें। आपको 100 ग्राम गुड़ लेना है, अदरक का रस 3 चम्मच लेना है, तुलसी का रस 5 चम्मच लेना है, काली मिर्च पाउडर आधा चम्मच लेना है, पान का रस 3 चम्मच लेना है, दालचीनी पाउडर आधा चम्मच लेना है, लौंग पाउडर 1/4 चम्मच लेना है, शहद 50 ग्राम लेना है। यह सब सामग्री आपको लेनी है। इन सब सामग्री को लेकर आप इकट्ठा कर लें। अब आप इस टॉनिक को कैसे तैयार करें, मैं आपको सरल और कम खर्च की विधि बताने जा रहा हूं। आप बड़े ही ध्यान से एक एक बात को सुने कैसे आपको यह टॉनिक तैयार करना है। आप 100 ग्राम गुड़ को धीमी आंच में 400 मिलीलीटर पानी के साथ पकने को रख दें। इसके साथ में ही आप 3 चम्मच अदरक का रस, आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर, आधा चम्मच दालचीनी पाउडर, 1/4 चम्मच लौंग पाउडर मिलाकर आप पकने दें। जब यह पकने के बाद आधा रह जाए तो आप इसे उतार लें। इसको उतारने के बाद 5 चम्मच तुलसी का रस, 3 चम्मच पान का रस और 50 ग्राम शहद को बहुत अच्छे से मिलाकर इसको ठंडा होने के लिए रख दें। ठंडा होने के बाद आप इसको किसी साफ कांच के बर्तन में रख दें। आपका टॉनिक तैयार है। किसी भी प्रकार की खांसी में बच्चों को 1-1 चम्मच दिन में 3 बार दें एवं बड़ों को 2-2 चम्मच दिन में 3 बार दें। आपकी खांसी चुटकी बजते ही भाग जाएगी। तो तैयार करें यह सस्ता घरेलू सफल उपाय वाला टॉनिक और अपनी और दूसरों की खांसी को अलविदा करें। तो दोस्तों, आज ही आप अपना यह टॉनिक तैयार करें और आप देखेंगे अब तक आपने जितनी भी खांसी की दवाई इस्तेमाल की होगी सबसे सफल टॉनिक आपको यही नजर आएगा। आप खुद बनाएं, दूसरों को बताएं, दूसरों को ये वीडियो शेयर करें जिससे कि लोग देख सकें। आप तैयार करिए। और एक बार मैं फिर आपको याद दिला दूं कि आप हमारा ये चैनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और इस वीडियो को लाइक भी अवश्य करें। तो दोस्तों, हम आपसे फिर मिलेंगे एक
नई जानकारी के साथ, नई दवाई के साथ, नई जानकारी जो आप तक पहुंचे, आपको जितनी से अधिक जानकारी दे सकूं, वही हमारे चैनल का उद्देश्य है। तो दोस्तों शुरू करिए अपना टॉनिक बनाना। तब तक के लिए मैं आपसे अलविदा लेता हूं। धन्यवाद। है आप लोग सुने, मैं आपको खांसी के सबसे सफल टॉनिक बनाने की विधि बता रहा हूं और आपको क्या क्या सामान लेना है। आप पूरे ध्यान से सुने और हर सामान को लाकर रखें। आपको 100 ग्राम